अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई अपन आए थे यहाँ इंस्टॉलेशन करने के वास्ते, ठीक है। तो यहाँ पे आए अपन है आके इंडोर लगाए, इंडोर की प्लेट मार दिया, समझो इंडोर लटका दिया। मैं बता देता हूँ आपको, ठीक है। इंडोर लगा दिया। आउटडोर का पाइप जो है यहाँ पे लेके आके रखे थे सर, ठीक है। मैं अंदर इंडोर लगाया, देखो यहाँ पे, देखो आउटडोर ये पाइप बाहर वाला है वाटर का। तो यहाँ पे लगा के रखते ही यहाँ सर आगे पाइप रखे गए थे। मैं तो लगा के अंदर से बाहर आया भाई, खाली अंदर से खाली बाहर आ गया था, देखे तक पाइप गायब हो गया। ये क्या है बोला, तो देखो गवर्नमेंट के घर आए ये पूरे, दिख रहे गवर्नमेंट जैसे घर आए हैं, बहुत पुराने दिख रहे, कब कहेगी, मगर गवर्नमेंट बनाए वैसे ही दिख रहे। अब यहाँ से मान लिया पूरे पाइपा मान लिया और जागो ठहरे वाले 1.5 घंटा होगा पाइप लेके आ रहे गए ना। देखिए वीडियो पाइप लेके जब बताता हूँ आपको, ठीक है।